प्रणाम मित्रों। स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल मानो या ना मानो में। और आज मैं आप लोगों को एक नया प्रयोग लेकर के आया हूँ खांसी से संबंधित। मैंने पिछले वीडियो में बनाया था ये पीलिया के बारे में, और आज मैं आपको बता रहा हूँ खांसी के बारे में। खांसी कितनी भी पुरानी हो, कैसी भी खांसी हो, चाहे वो काली खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे बलगम वाली हो, चाहे कैसी भी खांसी हो, चाहे वो कितनी भी पुरानी हो, अगर नहीं ठीक हो रहा डॉक्टर से दिखाने पे, दवाई करते करते अगर आप थक गए हैं तो आप इस प्रयोग को आजमाएं। 100% जो है कि खांसी ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए मैं बताता हूँ उसे आपको कैसे करना है। सबसे पहले आप 5 रुपये की फिटकरी लेकर के आइए। ये पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा। और इसे आप क्या कीजिए, बारीक जो है कि पीस लीजिए। पीसने के बाद जो है कि रोटी बनाने वाला जो तवा होता है उसको गर्म करके उसके ऊपर डाल दीजिए। ये उबलने लगेगा, जैसे चावल उबलता है बनाते समय कुछ ऐसे ही उबलेगा। जब ये ठंडा हो जाए फिर इसको आप जो है कि वापस इसको पीस लीजिए। पीसने के बाद आप क्या कीजिए, पान का पत्ता लेकर के आइए। पान के पत्ते को जो है उसमें अपनी चुटकी से, आपकी जो चुटकी होती है ना, उस चुटकी से 3 चुटकी उस पान के पत्ते पर डालिए और उसका पान का जैसे बीड़ा लगाते हैं ना, उसको फोल्ड करके रोगी को दे दीजिए। बस उसको ये करना है कि वो अपने मुंह में दबा करके रखे, और जो लार जो निकलेगा उसको थूकना नहीं है, बाहर नहीं उसको निकालना है, वो घोंटते चला जाए। और अंत में आखिरी में जा करके वो पान के पत्ते को भी चबा करके वो निकल जाए। आप विश्वास मानिए, खांसी कितनी भी पुरानी होगी, कैसी भी खांसी होगी, डॉक्टर को दिखा दिखा करके अगर आप थक गए हैं तो जो है कि इस छोटे से प्रयोग से जो है कि आप जो है कि बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ठीक है, आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप शेयर करते हैं तो और भी लोगों को जो है कि इसका फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद मित्रों, प्रणाम।